दोस्तों, अगर आपको खांसी के साथ ब्लड आए तो ऐसे कंडीशन में कम से कम 5 दिन का बेड रेस्ट ज़रूर रखें। हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अभिजीत। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ अगर किसी को खांसी के साथ ब्लड आए तो वो क्या कर सकता है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं जल्दी से। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं जो खांसी के साथ ब्लड आता है वो क्यों आता है, कौन से ऐसे कारण है जिस कारण से जो है खांसी के साथ ब्लड आता है। दोस्तों, इसका जो मेन कारण है वो है फेफड़ों का टीबी। क्योंकि फेफड़ों का टीबी के जो लक्षण है उसमें ये देखा गया है कि खांसी के साथ ब्लड आता है। दोस्तों, इसका और भी एक कारण ये है कि बहुत ज़्यादा ठंड लगने की वजह से या बहुत ज़्यादा लोड वाला काम करने की वजह से जो हमारे रिस्पिरेटरी सिस्टम है उसमें जो कैविटी होती है, वो कैविटी के पास की जो दीवार की जो रक्त वाहिकाएं होती है, उस वाहिकाएं के फट जाने के कारण भी जो कि है खांसी के साथ ब्लड आता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यदि ब्लड आ रहा है, ठीक है, यानी खांसी के साथ आपको ब्लड आ रहा है, ना हो तो 2-3 चम्मच करके ब्लड आ रहा है और वो एकदम ताज़ा ब्लड है और ब्लड के साथ थोड़ा थोड़ा झाग भी देखने को मिल रहा है और ब्लड जो है जो निकल रहा है वो एकदम चमकीला लाल कलर का निकल रहा है। ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में आप क्या करते हो? आप डॉक्टर के पास जाते हो, न जाने कैसे कैसे टेस्ट, हर तरीके का जो है टेस्ट वो करवा लेते हो। सब टेस्ट नॉर्मल होने के बाद भी जो है आपका ब्लड आता है, तो इसको आप कैसे रोक सकते हैं? ठीक है दोस्तों, इसको रोकने के लिए एक ऐसी दवा मैं बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही इफेक्टिव दवा है। दोस्तों, यहाँ एक होम्योपैथी दवा है। ठीक है, इस होम्योपैथी दवा का नाम जो है वो है मेल्फोलियम। और यहाँ जो दवाई है बहुत ही इफेक्टिव दवाई है और इसका साइड इफेक्ट भी नहीं है कोई, यानी आप इस दवाई का सेवन करके देख सकते हो। इस दवाई के 3 दिन तक सेवन करने के बाद आपका जो ब्लड आना है वो कम हो जाएगा, ये मेरा गारंटी है। दोस्तों, और एक चीज़ यहाँ है कि आपको इस दवाई पे भरोसा करना है और मेरे पे भी थोड़ा भरोसा करना है। और मैं ये कंफर्म बोल सकता हूँ, आपका जो एक दिक्कत हो रहा है, आपका जो ब्लड निकल रहा है खांसी के साथ या नाक से ब्लड निकल रहा है, कहीं से भी इंटरनल ब्लीडिंग कहीं से भी हो रही है, अगर आप 3 दिन तक इस दवाई के सेवन करते हो तो मैं गारंटी से बोल सकता हूँ कि आपका जो ब्लीडिंग है वो रुक जाएगा। दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि इस दवाई को आप कैसे सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस दवाई को सेवन करने से पहले आपको मैं बता दूं कि इस दवाई का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि ये होम्योपैथी दवा है। ठीक है, आप इसको बेझिझक ले सकते हैं। दोस्तों, इसको लेना कैसे है? दोस्तों, अब बात करते हैं इस दवाई के सेवन की विधि, आप किस तरीके से इस दवाई को ले सकते हैं। तो आपको आधा कप पानी लेना है, उसमें जो दवाई है मेल्फोलियम उसको डालना है, वो भी 15 बूंद। ठीक है, 15 बूंद दवाई को डालना है, आधे कप पानी में 15 बूंद दवाई को डालना है। ठीक है, डालने के बाद उसको फिर थोड़ा सा घोलना है और पी जाना है। अब पीने का टाइम, कौन सा टाइम आपको पीना है? तो सुबह का डोज जो कि है आपको खाली पेट लेना है दोस्तों। ठीक है, खाली पेट लेने से जो दवाई है वो बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है अपना। और जो दूसरा डोज लेना है उसका वो दोपहर को लेना है और जो तीसरा डोज लेना है वो शाम को सोते वक्त लेना है आपको। ठीक है, यानी 4 दिन तक आप दवाई ले सकते हैं। 4 दिन के अंदर अंदर आपका जो ब्लीडिंग आना है वो बंद हो जाएगा। और आपको इसी तरीके से लेना है, यानी सुबह खाली पेट दवाई को लेना है और दोपहर को लेना है और शाम को लेना है, यानी दिन में 3 बार आपको दवाई लेना है। और एक बात दोस्तों, दवाई लेने के 1 घंटा पहले 1 घंटा बाद आपको कुछ नहीं खाना है। यानी जैसे आप दवाई लोगे तो लेने के 1 घंटे और दवाई लेने के बाद के 1 घंटे आपको कुछ नहीं लेना है, उसके बाद आप खा सकते हो खाना, जो भी आपको खाना है। ठीक है, और इसमें कुछ परहेज है जो मैं बता देना चाहता हूँ। आपको प्याज नहीं खाना है, खट्टी चीज़ आपको नहीं खाना है। ठीक है, और तंबाकू, फिर बीड़ी, सिगरेट, जो धूम्रपान है उसका सेवन आपको नहीं करना है। और मैं गारंटी से बोल सकता हूँ अगर 3 दिन आप इस दवा को रेगुलरली यूज़ करते हैं तो आपका जो ब्लड आना है वो बंद होगा, कंफर्म बंद हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ जो होम्योपैथिक दवा है मेल्फोलियम, यहाँ कई तरह के जो रक्त साफ होते हैं, यानी नाक से खून बह रहा है या गाल से खून आ रहा है, कहीं से भी आपको जो इंटरनल ब्लीडिंग हो रही है उसके लिए यहाँ एक अद्भुत दवा है। आप इसको एक अमृत बोल सकते हैं उस चीज़ के लिए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।